दिल्ली के शाहीनबाग इलाके में अतिक्रमण हटाने का काम रुकेगा नहीं। फोर्स की कमी के चलते एमसीडी ने इस पर ब्रेक लगा दिया था, लेकिन अब जानकारी आ रही है कि दिल्ली पुलिस पर्याप्त सुरक्षा बल मुहैया कर रही है। लिहाजा शाहीनबाग में एमसीडी का बुलडोजर चलता दिखाई देगा। पहले भी पुलिस सुरक्षा नहीं मिलने की वजह से अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई पर 8 मई तक रोक लगा दी गई थी। इससे पहले जानकारी आई थी कि दिल्ली पुलिस का कहना है कि आज एमसीडी को पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था के लिए फोर्स नहीं दी जा सकती है। दिल्ली पुलिस का कहना था कि साउथ ईस्ट जिला जिसमें शाहीनबाग आता है, वहां कई और संवेदनशील प्रोग्राम है और वहां फोर्स लगाई गई है। इसके चलते अतिक्रमण हटाने के लिए फोर्स नहीं मिल सकती।